ये 3 सिरप आपने अपने बच्चे को बिल्कुल भी नहीं देने हैं। अक्सर माँ-बाप ये गलती करते हैं, हल्की-सी खाँसी होती है और ये सिरप जो है 3 जो मैं बताऊँगा, मैं देखिए इस चैनल के ऊपर नाम नहीं ले सकता, डायरेक्ट मैं उनके फ़ॉर्मूला बता सकता हूँ। तो आपने अपने जो सिरप खरीदना है जब भी, तो आपने उसके ऊपर ये फ़ॉर्मूला पढ़ लेना है। अगर ये 3 फ़ॉर्मूले उसके अंदर हैं, तो आपको बच्चे को इस तरह के कफ सिरप, इस तरह की खाँसी की सिरप देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मसला बच्चे कुछ और होता है, वायरल इन्फेक्शन होती है या कोई एलर्जी होती है, हम उसका इलाज नहीं करते बल्कि हम उसको कफ सप्रेसेंट दे के बच्चे की खांसी को और दबा देते हैं, जो कि अल्टीमेटली उसके लिए नुकसानदेह होती है। 3 कौन से हैं जी? डेक्सामेथॉर्फिन, सूडोएफेड्रिन और कोडीन, ये 3 किस्म के फार्मूले अगर आप देखते हैं, तो स्पेशली जो 6 साल से छोटे बच्चे हैं, उनको आपने ये बिल्कुल भी देने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि जो जिस वजह से उनको खाँसी हो रही है, अगर उनको गले में इन्फेक्शन की वजह से हो रही है, अगर उनको किसी एलर्जी की वजह से हो रही है, अगर उनको किसी फेफड़े के मसले यानी अस्थमा वगैरह की वजह से खुदा ना खास्ता हो रही है, तो फिर आपने उस चीज़ का इलाज करना है बजाय कफ सप्रेसेंट दे के। उससे क्या होगा कि बच्चा एक तो ड्राउज़ी होगा, उसका मुँह खुश्क होगा, वो ज़्यादा इरिटेट रहेगा और इसके साथ-साथ उसकी अगर बलगम या रेशा है, तो वो भी सही तरह नहीं निकलेगा।